एक चिंपांजी असली एसयूवी चला रहा था। शहर की सड़कों से निकलकर वो जंगल की ओर मुड़ गया। पीछे पुलिस की गाड़ी का सायरन सुनाई दे रहा था। घबराकर वो एक संकरी पगडंडी पर मुड़ गया, जहां पुलिस नहीं पहुंच सकी। आगे एक लकड़ी का केबिन था। चिंपांजी ने दरवाजा खटखटाया। एक बूढ़ा वैज्ञानिक बाहर आया। चिंपांजी ने उसे एक पेन ड्राइव दी। ये सब पहले से तय था। अगर आप अपने मम्मी पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।